हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। আপোনালোক সকলোকে মোর ইউটিউব চ্যানেললৈ স্বাগতম জনাইছো। আশা করি আপনারা সবাই ভালো আছেন, সুস্থ আছেন। আজ হাম সিটেট 2021 কা ম্যাথস কা কুছ সাম সলভ করেঙ্গে আর উসকে সাথ রহেঙ্গে ডিটেইলড এক্সপ্লেনেশন। উসসে পহলে ক্যা কহনা হ্যায়, কনসেপ্ট ক্লিয়ার, দেয়ার ইজ নো ফিয়ার। ওকে, লেটস স্টার্ট দ্য ভিডিও। And the question is, in a 5-digit number, the digit at the 100th place is 3/4 of the digit at 10,000th place and the digit at 10th place is 2/3 of the digit at 100th place. The digit at 10th place is square of the smallest prime number and the digit at 1,000th place is the largest single digit prime number. If the digit at unit place is the largest single digit odd number, then the number is, 4 options are given, 83419, 42937, 87649 and 49327. बहुत ही लेंदी क्वेश्चन है, लेकिन हमें नर्वस नहीं होना चाहिए क्योंकि घबराने वाली कोई बात नहीं। ये 5 डिजिट का नंबर है, सो हमें 5 प्लेसेस लाना पड़ेगा, मतलब 1 प्लेस, 10 प्लेस, ऐसे 5 डिजिट होगा। हम लिख लेते हैं, फर्स्ट 1 प्लेस फ्रॉम राइट हैंड साइड वी स्टार्ट, 1 प्लेस, देन 10 प्लेस, देन क्या आएगा, 100 प्लेस, देन 1000 प्लेस, देन 10,000 place. Here 5 places are there and I'm writing the options. Number 1 option is 83419. Chalo, ho gaya. Pehla hum jo easy conditions hai wo try kar lete hain, kyunki ye digit wala sums wo dekhkar hamara dimag jo hai na wo ghum jata hai, itna lengthy questions hai, itne sare conditions hai, lekin hame nervous nahi hona, हम कूल काम रहकर एकदम विद फुल कंसंट्रेशन वो सारे कंडीशंस को अच्छी तरह से हमें पढ़ लेना चाहिए। उसके बाद हम देखेंगे एक या मैक्सिमम 2 कंडीशंस यूज करके शायद हमारा आंसर निकल आएगा। हमारा काम होगा ऑप्शंस में से कुछ कंडीशंस को अलग कर लेना, एंड वो है ना लाइक कौन बनेगा करोड़पति, 50-50 हो जाएगा तो हमारा काम आसान हो जाएगा। और अब हम फटाफट से स्टार्ट करें। I'm starting with the last option क्योंकि first option is in fraction, so I'm starting with the last one, easiest one, and if answer नहीं आता तो हम next one को जोड़ेंगे and then next one, ऐसे हम try करते रहेंगे तो answer निकल आएगा, ठीक है? So last में क्या है, digit at unit place is, digit at unit place is the single digit odd number, largest single digit odd number, okay? So, हम देख लेते हैं, unit place means 1 place, 1 is 9, then 7, then 9, then 7, and we know single digit means below 10, and largest single digit odd number, odd numbers are the numbers which are not divisible by 2, so here 4 options, all the 4s are not divisible by 2, all are odd numbers, but largest is 9, so this option A and option C, बाकी रहेगा option A and ऑप्शन सी, सो लाइक 50-50 हो गया हमारा चॉइसेस। अभी हम उन दोनों, इन दोनों में से हमें निकलना पड़ेगा हमारा आंसर, एंड सो हम ट्राई कर लेते हैं। नेक्स्ट जो हमारा कंडीशन है, नेक्स्ट वाला कंडीशन क्या है, 10th प्लेस डिजिट इज द स्क्वायर ऑफ द स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर। ओके, सो व्हाट इज प्राइम नंबर, प्राइम नंबर्स आर द नंबर्स हुज फैक्टर्स आर द नंबर 1 एंड द नंबर इटसेल्फ। ओके, so smallest prime number is, we know smallest prime number is, smallest prime number is 2. Okay, so let me see, digit at 10th place is the square of the, so from and 1 and sorry A and C, 1 and 4 are there, and 4 is the answer, 2 square is equal to 4, so choice is, our answer is which one, our answer C is the correct option. In school assembly, students of a class are standing in a line. Ruhi is 19th from both ends. How many students are present in the class? And options are given 36, 40, 38 and 37. ऐसा question बहुत बार आता है, बहुत important question है ये. इन्होंने नहीं लिखा कि Ruhi middle में है, लेकिन 19th from both the ends. From both the ends 19th means यहाँ रूही है, यहाँ रूही है, रूही from both the ends means ये इन साइड में से 19th है
और उस साइड में से भी वो 19th है. दैट मीन्स रूही इज स्टैंडिंग ऑन द मिडिल ऑफ द लाइन, मिडिल ऑफ द लाइन. ओके, सो यहाँ दो फॉर्मूला है, अब बस फॉर्मूला याद रखो और कुछ आपको कोई टेंशन नहीं लेना. अगर हम 19 को यूज करेंगे तो हम करेंगे ये वाला 2 इंटू 19 माइनस 1, दैट मीन्स 38 माइनस 1 इज इक्वल टू 37. और एक फॉर्मूला है 19 पोजीशन में रूही है, दैट मीन्स यहाँ कितना स्टूडेंट्स बाकी है, यहाँ 18. एंड सिमिलरली इन द लेफ्ट हैंड साइड ऑफ रूही ऑल्सो 18 स्टूडेंट्स है, तो हम क्या करेंगे 2 इंटू 18 प्लस 1 करेंगे, दैट मीन्स रूही को ऐड कर लेंगे तो आ जाएगा अगेन 37. इन बोथ द वे यू कैन डू. एंड आई मीन आई थिंक वो 19 वाला जो है वो लाइक ए फॉर्मूला, आप मेमोराइज कर लेना. 19 पोजीशन में रूही है एंड सो 2 इंटू 19 माइनस 1 दैट मीन्स 38 माइनस 1 इज इक्वल टू 37 इज द टोटल नंबर ऑफ स्टूडेंट्स. एंड व्हाट इज द ऑप्शन, 37 मीन्स ऑप्शन डी. Yes, option D is the correct option. Identify the correct statement. The units of perimeter and area are same. The shape of figure determines the perimeter. If two figures have same area, their perimeters are equal. If two figures have same perimeter, their areas are equal. So, number one is statement is the units of perimeter and area are same. ओके, इसके लिए हमें पेरीमीटर और एरिया क्या है वो जानना पड़ेगा. सपोज हम ड्रॉ कर लेते हैं ज्योमेट्रिकल शेप, हम दो ज्योमेट्रिकल शेप्स लेते हैं, एक है ये वाला रेक्टेंगल एंड अनदर वन इज सपोज अनदर वन इज अ सर्कल. नाउ इफ इट्स ब्रेथ इज बी एंड दिस वन इज ए एंड हियर इफ इट्स रेडियस इज आर, देन we'll tell that perimeter. Perimeter means total length of the boundaries of the shape. Yes. जो अगर हम यहाँ से start करें तो ये वाला A plus then B plus A plus B. That means 2 into A plus B is the perimeter. And here also perimeter means boundary. That means अगर हम यहाँ से start करें और घूम के यहाँ तक आए तो जितना length है उसका वो है उसका पेरीमीटर. और सर्कमफेरेंस भी हम बोलते हैं सर्कल का, और उसका पेरीमीटर है 2 पाई आर. एंड एरिया है सर्कल का, दिस वन इज पाई आर स्क्वायर एंड दिस वन इज लेंथ इनटू ब्रेथ. सो नंबर वन, यूनिट्स ऑफ पेरीमीटर एंड एरिया सेम, नो बिल्कुल भी नहीं है. क्योंकि इफ आई टेक सपोज, मतलब हम ले लेते हैं, अगर हम बात करें ये सेंटीमीटर में है तो इसका जो पेरीमीटर है उसका पेरीमीटर सेंटीमीटर में आएगा. इफ इट इज ए सेंटीमीटर एंड दिस वन इज बी सेंटीमीटर, देन ये सेंटीमीटर में ही आएगा वो जो पेरीमीटर है. एंड इसका जो है ये भी ऐसे पेरीमीटर अगर लिखते हैं सेंटीमीटर में तो वो सेंटीमीटर में आएगा. लेकिन अगर उसका जो एरिया निकलना है तो एरिया क्या आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर, दोनों में ही सेंटीमीटर स्क्वायर आएगा. सो नंबर वन ऑप्शन इज, नंबर वन इज सॉरी नंबर नहीं नंबर वन नंबर ए इज रॉन्ग. नेक्स्ट वन इज द शेप ऑफ फिगर डिटरमिन्स द पेरिमीटर, एग्जैक्टली राइट, 100% एब्सोल्युटली राइट. नंबर बी इज द करेक्ट ऑप्शन. आपने देखा है ना वो जो शेप है उस पर डिपेंड करता है पेरिमीटर कितना आएगा, एरिया कितना आएगा. एरिया मीन्स उसका अंदर का जो स्पेस है वो कितना है. एंड पेरिमीटर मीन्स बाउंड्री, टोटल लेंथ ऑफ द बाउंड्री, बाउंड्री का लेंथ कितना है वही पेरिमीटर है. एंड नंबर फिर भी हम देख लेते हैं नंबर सी, इफ टू फिगर्स हैव सेम एरिया देयर पेरिमीटर्स आर इक्वल, बिल्कुल भी नहीं है. सो सी इज द रॉन्ग ऑप्शन, इफ टू फिगर्स हैव सेम पेरिमीटर देयर एरियाज आर इक्वल, दिस इज ऑल्सो रॉन्ग ऑप्शन. ओके, सो नंबर बी इज द करेक्ट चॉइस. राइट, व्हाट शुड बी सब्ट्रैक्टेड फ्रॉम द सम ऑफ 8008 8088 एंड 8808 टू ऑब्टेन 17863. फोर ऑप्शंस आर गिवन हियर, 7041, 7141, 6121, 6131. चलो पहले हम सम निकाल लेते हैं. सो आई एम राइटिंग द नंबर्स एंड आई एम फाइंडिंग द एडिशन ऑफ दिस नंबर्स. सो हियर इज द सम ऑफ द नंबर्स. एज यू नो इफ वी आर एडिंग टू नंबर्स लाइक 5 + 2 is equal to 7, then you can write 5 is equal to 7 minus 2, again 2 is equal to 7 minus 5.
And here it is given what should be subtracted from this number to get those options. That means if we write like this, what should be subtracted from 7 to get 5? That means we will have to subtract from 7 to whatever we are adding to get 7. Okay, so here we are getting this sum by writing like this 24904. And yahan se hum kya subtract karenge? 17863. 17863. Subtract karne se wo number aa jayega. So I'm subtracting here. 7041. Yes, 7041 is the correct option. And which is the option A? This one is the correct option. A where in the form of a square encloses the area of 144 centimeter square. How much area is enclosed? If the same wire is bent in the form of a rectangle of length 16 centimeter, four options are given: 128 centimeter square, 96 centimeter square, 124 and 48 centimeter square. Okay, पहले हम drawing बना लेते हैं, तो हमारा काम आसान हो जाएगा. So हमने drawing बना लिया. वो जो स्क्वायर है उसका एरिया दिया हुआ है, वो एरिया है 144 सेंटीमीटर स्क्वायर, ये वाला. यहाँ बताया गया है सेम वायर बेंड करने से वो स्क्वायर भी आता है और रेक्टेंगल भी आता है. तो यहाँ से हम अगर पेरीमीटर निकल लेंगे तो वहां का पेरीमीटर आ जाएगा और उससे हम एरिया निकल लेंगे. ओके, सो हियर दिस वंस योर एरिया इज इक्वल टू, एरिया ऑफ स्क्वायर इज इक्वल टू 144 and 144 is equal to how much? We know area of a square is equal to length या breadth side square, and 144 को हम लिख सकते हैं 12 square. That means इसका length is equal to breadth is equal to 12. We know perimeter is equal to 4 into 12. उसका total length is equal to 48 and yes centimeter ही आएगा. So हमें क्या मिला? वो जो rectangle है उसका perimeter मिल गया, क्योंकि वो जो स्क्वायर का पेरीमीटर है एंड रेक्टेंगल का पेरीमीटर है दोनों सेम है. सो हमें पेरीमीटर मिल गया. दैट मीन्स पेरीमीटर ऑफ दिस रेक्टेंगल इज इक्वल टू कितना आया? 48. पेरीमीटर इज इक्वल टू 48 इज इक्वल टू, वी नो दिस रेक्टेंगल का पेरीमीटर इज 2 इंटू लेंथ प्लस ब्रेथ. यहां से हमें लेंथ निकलना पड़ेगा. लेंथ प्रोवाइड किया उन लोगों ने, सो हम लेंथ के ठाई पे हम लेंथ पुट करेंगे. दैट मींस लेंथ प्लस ब्रेथ इज इक्वल टू 48 डिवाइडेड बाय 2 इज इक्वल टू क्या निकला? 24. एंड इम्प्लाइज ब्रेथ इज इक्वल टू 24 माइनस लेंथ दिया हुआ है 16 सेंटीमीटर. 16 इज इक्वल टू क्या आया? 8 सेंटीमीटर है हमारा ब्रेथ ऑफ दिस रेक्टेंगल. रेक्टेंगल का एरिया इज इक्वल टू लेंथ इनटू ब्रेथ, देयरफॉर एरिया इज इक्वल टू 16 इनटू 8 इज इक्वल टू क्या निकला? 128 एंड यूनिट होगा सेंटीमीटर स्क्वायर. एंड व्हिच ऑप्शन इज देयर? 120 सेंटीमीटर स्क्वायर मींस ए इज द करेक्ट ऑप्शन. ओके, सो दैट्स ऑल फॉर टुडे एंड सी इन माय नेक्स्ट वीडियो. तब तक के लिए स्टे हेल्दी, स्टे सेफ, खुश रहिए. Bye-bye.